ਉਹ ਭਾਈਜਾਨ जी जी ਉਹ ਬੜੀ ਮੁਸੀਬਤ ਪੈ ਗਈ ਹੈ। क्या मुसीबत पै गई है? ਫੋਨ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹਨ, ਗੱਡੀ ਵਿੱਚ ਚਾਰ ਹੀ ਲਾਣਾ, ਚਾਰਜਰ ਇੱਕ ਹੈ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ। इस नाल तुसी पता है बिस्मिल्लाह फोन वालेयां कोल है। ਕਿਹੜਾ ਹਾਲ ਹੈ ਦੱਸੋ ਨਾ ਫਿਰ। ए चेक करो ना जनाब, ए चेक करो हां। इस नाल चेक करता है ना, ए चेक करो जनाब। 3 MP नहीं जनाब, 3 M फास्ट चार्जर है ते 4 फोन गट्ठे तुसा लाई सकने हो। ਗੱਠੇ ਓਏ ਓਏ ਗੱਲ ਹੀ ਮੁੱਕ ਗਈ ਨਾ ਫਿਰ। 4 ਹੁਣ ਤੇ फोन ਮਜ਼ਾ ਆ गट्ठे ਗਿਆ। ला सकने हो तुसा। ता तुसा लबसी भी है बड़ी जबरदस्त ऑफर पर। साढ़े भैन भरावें भी दसने आ कि 4 फोन गट्ठे ला सो तुसा। 3 M फास्ट चार्जर तुसी गड्डी वाला लबसीगा और बड़ी मुनासिब कीमत विच। और इसनी एक निक्की जी शर्त होसी भाईजान। ਕਿਹੜੀ ਸ਼ਰਤ ਹੈ? शर्त यह है कि तुसा टिकटॉक नहीं वीडियो तकनी है, जिला ठीक तकी है उसकी लाइक शेयर तो फॉलो करना। मैं तो तुसे ये लबसी सिर्फ 299 ना 299 ਨਾ 299 ना सिर्फ तुसे ये लबसी ਯਾਨੀ ਕਿ 3 ਪੌਂਡ ਚ ਇੱਕ ਪੈਨੀ ਘੱਟ। एक पैनी काट ये नहीं के ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ, ਠੀਕ ए ਹੋ लबसी ਗਿਆ। तुसी किथू बिस्मिल्लाह फोन ब्रेडफोर्ड परो। अगर चाहिए हो तुसा भैन भरावा कि भी सिर्फ क्या करो लाइक शेयर तो फॉलो करी किनो अकाउंट की अच्छो ते ए जनाब आई के चार्जर की किनो सिर्फ तुसा की लबसी 299 ना एक फैनी कट 3 पौंड ना। हुन दसो ये मुश्किल हल होई है कि ਇਹ नहीं? ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੱਲ ਹੋਈ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਕਲਰ ਵੀ ਦੋ कलर भी दोवें लबसी है जी। ये चेक बड़ी करो गल है। 3 M फास्ट चार्जर 4 पोर्टां वाला ते ओ जनाब तुसा की सिर्फ लबसी है 299 ना। बिस्मिल्लाह फोन ब्रेडफोर्ड BD1 3JU एंड द फोन नंबर है 01274921308। गाइस जल्दी इसो जल्दी किनसो, लिमिटेड ऑफर है 299 ना चार्जर कुतु लबसी है 4 पोर्टां वाला। बिस्मिल्लाह फोन ब्रेडफोर्ड।